हाय गाइस, आज फिर हम एक नई वीडियो लेकर आए आपके लिए जो सिरोही अजमेरा गुजरी और स्पोर्ट कलर के अंदर है। किसी भाई को ऐसे बकरों के ऐसे बकरे चाहिए तो कॉन्टेक्ट करें बिट्टू गोट फार्म अजमेर। आप देखिए स्पोर्ट कलर के अंदर शानदार पीस है। किसी भाई को चाहिए तो कॉन्टेक्ट करें बिट्टू गोट फार्म। इनका एड्रेस है प्रॉपर अजमेर रेलवे स्टेशन से 7 किलोमीटर, वो दरगाह से पड़ेगा 7 किलोमीटर। और ये इनका विलेज है माकड़ वाली। किसी भाई को चाहिए तो कॉन्टेक्ट करें बिट्टू गोट फार्म अजमेर। इनके नंबर स्क्रीन पर दे रखे। कोई यूट्यूब पर देख रहा है तो इनका यूट्यूब चैनल बिट्टू गोट फार्म इनको सब्सक्राइब करें एंड लाइक कमेंट एंड शेयर करें।